हेलो गाइस। रेलवे ने किए अपने तत्काल टिकट बुक करने के समय में बड़े बदलाव। चलिए जानते हैं क्या है ये बदलाव। जैसा कि आप सभी लोग पहले से ही जानते हैं कि तत्काल टिकट बुक करने का समय एसी क्लास के लिए 10 बजे और स्लीपर क्लास के लिए 11 बजे है। लेकिन 15 अप्रैल 2025 से एसी क्लास की तत्काल टिकट बुकिंग का समय 11 बजे हो जाएगा और स्लीपर क्लास की तत्काल टिकट बुकिंग का समय 12 बजे हो जाएगा। इससे लोगों को टिकट बुक करने में आसानी होगी और कंफर्म टिकट मिलने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। थैंक यू।